अरे खांसी ज्यादा दिखाया तुम्हें? हाँ डॉक्टर साहब, जल्दी से अच्छी सी दवाई दे दो। और भी कहीं से ली थी दवाई? नहीं। अरे खांसी का तो बहुत पुराना डॉक्टर हूं मैं। खांसी तो तुम्हारी मैं एक ही टैबलेट में ठीक कर दूंगा। चलो लो 2 टैबलेट ले लो और इन्हें खाओ ताजी पानी से। अगर तुम्हें कभी खांसी हो जा तो मेरी गारंटी है। डॉक्टर साहब गारंटी है। अपनी खांसी तो ठीक कर लो पहले।